Now students, we discuss the second para. Let's move to the second para. First para I have explained to you. I thought you have understood the first para. Now let's move to the second para. She had always been short and fat and slightly bent. So the writer is further explaining the physical appearance of his grandmother, that she had been short and fat. Height unka short tha aur wo thoda fatty the and slightly bent. Slightly bent means slightly stooped. Stoop kehte hain jisko. Her face was a crisscross of wrinkles running from everywhere to everywhere. So these are the things you will find normally during the old age. If you see your grandmother also, you will find the same. You will find crisscross of wrinkles. Crisscross, what is the meaning of crisscross? A pattern of intersecting straight lines. It's called crisscross. Okay. So you will find a crisscross kind of wrinkles. Jaise jab old ho jata hai, to chehre pe aapko bahut sare wrinkles ki tarah dikhenge. Actually, these are not wrinkles. These are due to the skin appeared during the old age. Running from everywhere to everywhere. Full stop. No. We were certain she had always been as we had known her. No. What is the purpose of using the word no? Poet keh rahe na, mere dadi ma ko dekh ke aisa lagta hai ki wo kabhi young thi hi nahi. Main certain hu ki wo pehle se hi shayad aisi thi. Don't think that the writer is disrespecting his grandmother. He used to love his grandmother like anybody else. But don't think these things as negative. Actually, the writer not able to imagine the past figures, the past young figure of the past physical appearance of the grandmother. That's why he is continuously using the negative characteristics that we found in the old age. But the writer is directly, clearly portraying the simple and serene, you can say the pure image, the true image of his grandmother. Okay. So no, we are certain he had always been as we had known her. तो जैसे हम देखते हैं शायद मेरी ग्रैंडमा ऐसी ही थी. ये गलत होगा अगर हम ऐसा बोलें कि वो कुछ और तरीके से भी दिखती थी. नो no. तो ये डिनाई करते हैं पोएट, सॉरी द राइटर. ओल्ड, सो टेरिबली ओल्ड दैट शी कुड नॉट हैव ग्रोन ओल्डर. दैट मीन्स ग्रैंडमा इतनी ओल्डर हो चुकी हैं कि इट इज हार्ड टू बिलीव दैट ही कैन बी so much older than this. मतलब वो जो राइटर है वो बिलीव नहीं कर पा रहे हैं कि उनके जो ग्रैंडमा है इससे भी ज्यादा ओल्ड हो सकती हैं. मतलब इससे ज्यादा और ओल्डर हो नहीं सकती. जितना मैं देख रहा हूं उतना ही वो ओल्ड लास्ट उम्र तक ही रहेंगे. इससे ज्यादा और ओल्ड अगर हो जाते हैं तो वो बहुत ज्यादा मतलब चौंकाने वाला मैटर हो जाएगा. इट्स अ मैटर ऑफ सरप्राइज. इससे भी ज्यादा अगर वो ओल्ड हो गई तो इसका मतलब ये भी दर्शाता है स्टूडेंट्स कि उनका जो उम्र था वो शायद उनका जो फिजिकल अपीयरेंस के वजह से और भी ज्यादा दिखता था. शायद वो 70 के हैं लेकिन उन्हें देख के ऐसा लगता था कि वो 80-85 के हैं, दिख रहे हैं. सो ऐसा हो ही सकता है. नॉर्मली वी फाइंड सबका स्किन का कम्प्लेक्शन एक जैसा नहीं होता. कोई होता है जो बहुत ज्यादा ओल्ड हो जाता है लेकिन उनका उम्र समझ में नहीं आता, और कोई होता है जिनका उम्र कम होता है लेकिन बहुत ज्यादा ओल्ड लगता है. और हालांकि वो बहुत शॉर्ट हाइट की थी और हेवी थी, मोटी थी, शायद उस वजह से भी उनको ज्यादा इतना ज्यादा ओल्ड दिखता था. ठीक है. सो टेरिबली, सो टेरिबली ओल्ड दैट शी कुड नॉट हैव ग्रोन ओल्डर एंड हैड स्टेड एट द सेम एज फॉर 20 ईयर्स. तो शायद उनको, शायद नहीं है, ये बेशक है, ये पोएट का खुद का सोच है. पोएट ये मान रहा है कि ये शायद
अगले 20 साल भी अगर ग्रैंडमा का उम्र हो गया तो वो सेम ही दिखेंगी, इससे ज्यादा और वो ओल्ड नहीं हो सकती है. शी कुड नेवर हैड बीन प्रेटी. शी कुड नेवर हैड बीन प्रेटी. दैट मीन्स द राइटर वॉन्ट्स टू से दैट द राइटर राइटर्स ग्रैंड मदर, दैट मीन्स पोएट की जो ग्रैंड मदर है वो कभी सुंदर थी ही नहीं. मतलब फिजिकल अपियरेंस के बारे में बोला जा रहा है. जैसे मैंने आपको इंट्रोडक्शन में समझाया था, इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट दैट वंस फिजिकल अपियरेंस शुड ऑलवेज बी प्रिटी. ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि कोई दिखने में प्रिटी होता है तो वो इंसान भी बहुत अच्छा होता है. यू हैव टू कनेक्ट अ स्पिरिचुअल रिलेशनशिप बिटवीन अ ग्रैंड मदर एंड अ ग्रैंड सन. सो दो द फिजिकल अपियरेंस लुक्ड अ बिट डल, अ बिट शैबी और अ बिट वैन, बट स्टिल इफ यू गो थ्रू द स्टोरी यू विल फाइंड देयर लाइज अ डीप स्पिरिचुअल बॉन्डिंग बिटवीन द राइटर एंड हिज ग्रैंड मदर. विल फाइंड दिस. ओके, सो वट द पोच द राइटर इज टेलिंग दैट शी नेवर लुक्स प्रिटी. दैट मीन्स उसकी जो दादी माँ है कभी प्रिटी थी ही नहीं, बट शी वॉज ऑलवेज ब्यूटिफुल. सी द टू कंट्राडिक्टरी वर्ड्स यूज बाय द राइटर. दैट मीन्स शी नेवर लुक्स प्रिटी. प्रिटी मतलब होता है जो स्वीटनेस होता है चेहरे में, वो शायद नहीं था, बट शी वॉज ऑलवेज ब्यूटिफुल. वो सुंदर थी, सुंदर इन द सेंस, ब्यूटिफुल इन द सेंस ड्यू टू हर कैरेक्टर, ड्यू टू हर प्योरिटी, ड्यू टू हर केयरिंग एंड लव. शी वॉज वेरी ब्यूटिफुल. ओके, शी हॉबल्ड अबाउट द हाउस. शी हॉबल्ड अबाउट द हाउस इन स्पॉटलेस वाइट विथ वन हैंड रेस्टिंग ऑन हर वेस्ट टू बैलेंस हर स्टूप एंड द अदर टेलिंग द बीड्स ऑफ हर रोजरी. तो अगर आपको उसके ग्रैंडमा का एक पिक्चर उठाना हो या पोर्ट्रे करना हो, पेंटिंग करना हो, तो इससे अच्छा डिस्क्रिप्शन हो ही नहीं सकता. सो मच लाइवली एक्सप्रेशन यूज्ड बाय द राइटर. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हॉबल्ड, HOBBLED. हॉबल्ड का मतलब होता है वॉक्ड इन एन ऑकवर्ड वे. जब इंसान का उम्र हो जाता है तो वो एक ऑकवर्ड तरीके से चलता है, तो वो हॉबल्ड करता था पूरे जो अपने घर में वो घूमती रहती थी. शी हॉबल्ड अबाउट द हाउस इन स्पॉटलेस वाइट. स्पॉटलेस वाइट मीन्स शी यूज टू वेयर व्हाइट साड़ी विच इज स्पॉटलेस. जो व्हाइट साड़ी थी उसमें आपको एक भी स्पॉट नहीं दिखाई देंगी. इसका मतलब ये देता है कि वो बहुत साफ सुथरी थी, वो अपने आप को बहुत टाइडी रखती थी, अनटाइडी तरीके से वो रहती नहीं थी. तो शी यूज टू वेयर स्पॉटलेस व्हाइट साड़ी एंड ऑन हर वन हैंड शी यूज टू गिव टू हर वेस्ट टू बैलेंस. तो अपना एक हाथ वो अपने कमर में लगा देती थी अपने आप को बैलेंस करने के लिए, और दूसरा हाथ उसका कहाँ होता था, बीड्स ऑफ हर रोजरी. मतलब जो माला जपते हैं लोग, यू नो बीड्स इज द काउंट, 1, 2, 3 करके जो बीड्स होते हैं, जो मोती की मालाएं होती हैं उसमें जो काउंट करते हैं, आपने देखा होगा आप लोगों के दादी या माँ ये यूज करती हैं जब भगवान का नाम लेते हैं. लेकिन वो हमेशा अपने हाथ में बीड्स ऑफ रोजरी रखती थी. नाउ व्हाट इज अ रोजरी. रोजरी इज अ स्ट्रिंग ऑफ बीड्स फॉर कीपिंग काउंट ऑफ नंबर ऑफ चैंट्स मेड ऑफ अ रिलीजियस प्रेयर. रिलीजियस प्रेयर में ये मदद करता है. रोजरी वो स्ट्रिंग होता है, वो माला की तरह होता है जिसमें वो काउंट करने के लिए हेल्प करते हैं बीड्स को. तो मोतियों की माला रहता था, जैसे उसको उसके एक हाथ क्या होता था, उनका एक हाथ कमर पे लगा हुआ रहता था जिससे वो अपने आप को बैलेंस करती थी. कमर में हाथ रख के वो चलती थी क्योंकि वो बहुत बूढ़ी हो चुकी थी, उनका उम्र बहुत ज्यादा हो चुका था, इसीलिए वो अपना एक हाथ अपने कमर पे रखती थी और दूसरा हाथ में उनका माला रहता था हमेशा.
बीड्स ऑफ अ रोजरी, हमेशा उससे वो भगवान का नाम लिया करती थी. हर सिल्वर लॉक्स वेयर स्कैटर्ड अनटाइडली ओवर हर पेल पकर्ड फेस एंड हर लिप्स कॉन्स्टेंटली मूव्ड इन इनऑडिबल प्रेयर. हर सिल्वर लॉक्स, नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सिल्वर लॉक्स? लॉक्स मीन्स हेयर, बाल को लॉक्स कहते हैं. सो हिज हर लॉक्स लुक्स सिल्वर इन कलर, सिल्वर का जो कलर होता है वैसा कलर हो गया था. एंड द लॉक्स वेयर स्कैटर्ड, मतलब इधर उधर बिखरे हुए थे, उनके बाल इधर उधर बिखरी होती थी. अनटाइडली मतलब वो अपने बालों को अच्छे से कॉम्बिंग करके या संवार के नहीं रखती थी, इसीलिए उनका बाल इधर उधर बिखरा हुआ रहता था. और वो उनके जो पेल का मतलब क्या होता है, पेल का मतलब होता है डल, जो मुरझा हुआ होता है या टायर्ड होते हैं, टायर्ड डल, इसको पेल कहते हैं. जो उनके पेल पकर्ड फेस, सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पकर्ड? पकर्ड मीन्स अ फेस कॉन्ट्रैक्ट इनटू रिंकल्स, जिस फेस में रिंकल्स से भरा होता है. ओके, सो दिस शोज द फिजिकल अपीयरेंस, जो उनके बाल होते थे उनके मुरझाए हुए ड्राई रिंकल फेस में घूमती रहती थी, जो बहुत अनटाइडी दिखती थी, क्योंकि उनके पास वो टाइम रहता नहीं था कि वो बालों अपने अपने अपना मेकअप करें, जैसे होते हैं उनका, वो अपने काम में बिजी रहती थी, रिलीजियस ड्यूटीज में बिजी रहती थी. एंड हर लिप्स कॉन्स्टेंटली मूव इन इनऑडिबल प्रेयर. इनऑडिबल मीन्स जो इजीली सुनाई नहीं देता है, विच कैन नॉट बी हर्ड इजीली. इनऑडिबल मीन्स यू कैन नॉट लिसन व्हाट वंस इज टेलिंग. जब कोई मंत्र का जाप होता है तो कभी कभार ऐसा होता है कि ऐसे मंत्र का जाप लोग करते हैं कि आपको उस मंत्र को सुनाई नहीं देता है, बस आप ये देख सकते हैं कि उसका लिप्स मूवमेंट कर रहा है. वैसे ही उनका जो दादी माँ थी, उनके लिप्स तो मूवमेंट होती थी, लेकिन वो क्या प्रेयर जप रही हैं वो सुनाई नहीं देता था राइटर को. यस शी वॉज ब्यूटिफुल, लेकिन हाँ वो सुंदर तो थी. शी वॉज लाइक द विंटर लैंडस्केप इन द माउंटेन्स, एन एक्सपेंस ऑफ प्योर वाइट सेरेनिटी, ब्रीथिंग पीस एंड कंटेंटमेंट. सो नाउ द राइटर इज जस्टिफाइंग द फैक्ट दैट हिज ग्रैंडमदर वॉज वेरी ब्यूटिफुल, दो इन फिजिकल ब्यूटी शी डजंट पोजेस्ट ऑफ द फिजिकल ब्यूटी ड्यू टू हर लॉस्ट एज, बट स्टिल शी वॉज वेरी ब्यूटिफुल. शी वॉज लाइक का इस्तेमाल किया गया, मतलब दिस इज सिमिली, सिमिलर कंपेरिजन किया जा रहा है स्टूडेंट्स. शी वॉज लाइक द विंटर लैंडस्केप. विंटर लैंडस्केप, यू शुड नो दिस थिंग्स, द मीनिंग ऑफ विंटर लैंडस्केप. लैंडस्केप, यू शुड नो द मीनिंग ऑफ लैंडस्केप, दैट यू विल फाइंड इफ यू गो टू प्लेस लाइक कश्मीर, कुल्लू, मनाली, यू विल फाइंड दैट द माउंटेन्स आर कवर्ड विथ स्नो. Isn't it? You'll find this kind of serenity there, scene. Okay? जहां पे जिसको देख के ही आपका मन serenity से भर जाएगा, मतलब शांत हो जाएगा, खुश हो जाएगा, आप उसको feel कर पाओगे. ठीक है, कि कितना calm है, कितना relaxation है उसमें. ठीक है, तो जो writer है उन्होंने विंटर लैंडस्केप के साथ कंपेयर किया है, मतलब उसकी जो दादी माँ थी उनका फिजिकल अपीयरेंस व्हाइटिश था, मतलब उनका कम्प्लेक्शन डार्क नहीं था, वो बहुत फेयर थी, और उसके साथ साथ वो व्हाइट साड़ी पहनती थी, तो ऐसा लगता था उनको देख के कि वो कोई पर्वत की तरह है जो सफेद बर्फ की तरह ओढ़ा हुआ है, चारों तरफ से ओढ़ा हुआ है सफेद बर्फ, वो पहन के खड़ी है, वो सफेद जो है वो आइस के रूप में, यू कैन से कंपेयर विथ आइस, व्हाइट आइस विथ व्हाइट साड़ी. तो उनका कम्प्लेक्शन ऐसा लगता था कि अगर कोई इंसान विंटर में या विंटर सीजन में लैंडस्केप देख लेता है तो उसको जो फील होगा, उसको जो सेरेनिटी फील होगा, जो काम और क्वाइटनेस, जो शांति का फीलिंग आएगा, वो फीलिंग ग्रैंड मदर को भी को देखने से ही आ जाता है. So,
Here the grandmother symbolizes a pure soul, a holy soul, equal to God, because only God can provide you calm and peace. Okay. So the beautifully the writer has used a simile. He has compared the appearance of grandmother with winter landscape in the mountains, an expanse of pure white serenity. An expanse of pure white serenity, the second expression, students, it refers to the calm, relaxed and peaceful character of the author's or the narrator's grandmother. That means if you visit and see the face, the appearance of her, of his grandmother, you will find the feeling of contentment, peace and serenity. ऐसा लगेगा कि आप किसी पवित्र स्थल पे आ गए हैं, वहीं आपका तीर्थ हो गया है, ऐसा फील होगा. ठीक है. ब्रीदिंग पीस एंड कंटेंटमेंट. तो ब्रीदिंग मतलब उनकी जो दादी माँ है, जो ब्रीथ करती थी, जो सांस लेती थी, उस सांस से ऐसा लगता था कि जब वो सांस ले रही है तो चारों तरफ का वातावरण में कंटेंटमेंट, कंटेंटमेंट होता है सेटिस्फैक्शन, संतुष्टि और शांति का जो फ्रेग्रेंस है वो चारों तरफ फैल रहा है. सो एज अ प्योर सोल, एज अ प्योर पर्सन, द राइटर हैज डिस्क्राइब्ड हिज ग्रैंड मदर, एंड ड्यू टू दैट वी शुड नो दैट ओल्ड एज इज नॉर्मल. वी हैव टू एक्सेप्ट द ओल्ड एज. ड्यूरिंग ओल्ड एज वी बिकम पेल, ड्राई, फैटी, full of wrinkles, but if your character is profound, subtle, intense, pure, then you became an equivalent to serenity. Pure serenity always symbolizes godliness. इसीलिए जो writer है वो कोई तीर्थ क्या यात्रा करना ही नहीं चाहते हैं. वो चाहते हैं कि अगर मैं अपने दादी माँ का एक बार दर्शन कर लेता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं कोई तीर्थ पे आ गया हूँ. ऐसा लगता है कि मैं कश्मीर, कुल्लू मनाली सब विजिट कर लिया. मैंने मेरे घर में ही जो दादी माँ है वो ही खुद क्या है, एक लैंडस्केप माउंटेन की तरह है. विंटर लैंडस्केप में माउंटेन जैसा दिखता है, बर्फ का, बर्फ से ढका हुआ, इतना सुंदर दिखता है वो. तो वैसे ही मेरी दादी माँ सुंदर है. हालांकि उनका फिजिकल अपीयरेंस थोड़ा डल है, लेकिन उनका अगर हम कैरेक्टर देखें, उनका अगर हम कर्म देखें, उनका अगर वर्क देखें, उनका केयरिंग देखें, उनका लव देखें, सो यू विल गेट अ डिफरेंट फिगर एट ऑल. सो दिस इज द एक्सप्लेनेशन ऑफ सेकेंड पैरा स्टूडेंट्स. होप यू हैव अंडरस्टूड द चैप्टर वेल. थैंक यू.